रुपए तक। 7वां स्थान हासिल किया है न्यू हॉलैंड 3600-2 TX ऑलराउंडर प्लस ट्रैक्टर ने। न्यू हॉलैंड की तकनीक इतनी शानदार है कि किसान भाई इस ब्रांड पर आंख मूंद कर विश्वास करते हैं। इस ट्रैक्टर में 3 सिलेंडर और 50 HP की शक्ति वाला इंजन होता है। कांस्टेंट मैश टाइप का ट्रांसमिशन दिया गया है, जिसमें स्पीड के लिए आपको 2 विकल्प मिलते हैं। पहले विकल्प में 8 गियर आगे के लिए व 2 गियर पीछे के लिए मिलते हैं। दूसरे विकल्प में 12 गियर आगे के लिए व 3 गियर पीछे के लिए मिलते हैं। डबल क्लच दी गई है और PTO के लिए अलग से लीवर दिया गया है। तेल में डूबे हुए मल्टी डिस्क ब्रेक दिए गए हैं और पावर स्टीयरिंग दी गई है। इस ट्रैक्टर की लिफ्टिंग की क्षमता 1700 से 2100 किलोग्राम के विकल्प में मिलती है और इसकी कीमत है 6,90,000 रुपए से 7,60,000 रुपए तक। पावर ट्रैक की नई ट्रैक्टर सीरीज यूरो के एक बेहतरीन ट्रैक्टर पावर ट्रैक यूरो 47 ने 6ठा स्थान हासिल किया है। पावर ट्रैक के सभी ट्रैक्टरों को किसान भाइयों ने बहुत ज्यादा पसंद किया है और इसी विश्वास को देखते हुए पावर ट्रैक ने भी एक कदम आगे बढ़ते हुए अत्याधुनिक फीचर्स के साथ यूरो सीरीज लॉन्च की थी, जिसके सभी ट्रैक्टर हर प्रकार का काम बेहतर ढंग से करने के लिए जाने जाते हैं। पावर ट्रैक यूरो 47 में 3 सिलेंडर और 47 HP की शक्ति वाला इंजन होता है। गियर बॉक्स की बात करें तो 8 गियर आगे के लिए व 2 गियर पीछे के लिए दिए गए हैं। सिंगल व ड्यूअल क्लच का विकल्प दिया गया है, आप कोई सा भी विकल्प ले सकते हैं। मल्टीप्लेट तेल में डूबे हुए ब्रेक दिए गए हैं, जिनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी होती है। स्टीयरिंग के लिए मैकेनिकल व पावर दोनों विकल्प उपलब्ध हैं, आप अपने काम की जरूरत के हिसाब से चुन सकते हैं। इस ट्रैक्टर की लिफ्टिंग की क्षमता 1600 किलोग्राम की है और इसकी कीमत है 5,90,000 रुपए से 6,25,000 रुपए तक। नंबर 5 पर आता है जॉन डियर 5050D ट्रैक्टर। ये ट्रैक्टर जॉन डियर के सबसे भरोसेमंद ट्रैक्टरों में से एक है। इस ट्रैक्टर में 3 सिलेंडर और 50 हॉर्स पावर की शक्ति वाला इंजन होता है। PTO पावर 42.5 HP की है। क्लच के लिए आपको सिंगल व ड्यूअल के 2 विकल्प मिलते हैं, आप अपनी जरूरत के हिसाब से चुन सकते हैं। तेल में डूबे हुए डिस्क ब्रेक दिए गए हैं। इस ट्रैक्टर में कॉलर शिफ्ट टाइप का ट्रांसमिशन दिया गया है, जिसमें 8 गियर आगे के लिए व 2 गियर पीछे के लिए दिए गए हैं। जॉन डियर के सभी ट्रैक्टरों में पावर स्टीयरिंग ही आती है। इस ट्रैक्टर की लिफ्टिंग की क्षमता 1600 किलोग्राम की है और इसकी कीमत है 6,90,000 रुपए से 7,40,000 रुपए तक। चौथा स्थान हासिल किया है टैफे ग्रुप के एक बेहतरीन ट्रैक्टर आयशर 548 ने, जो खेती व ढुलाई के सभी कामों के लिए बहुत उपयोगी ट्रैक्टर है और यह आयशर के सबसे ज्यादा बिकने वाले ट्रैक्टरों में से एक है। इस ट्रैक्टर में 3 सिलेंडर और 48 हॉर्स पावर की शक्ति वाला इंजन होता है। PTO पावर 40.8 हॉर्स पावर की है। ट्रांसमिशन की बात करें तो इस ट्रैक्टर में कांस्टेंट मैश और स्लाइडिंग मैश का कॉम्बिनेशन मिलता है, जो साइड शिफ्ट होता है। इसमें 8 गियर आगे के लिए व 2 गियर पीछे के लिए दिए गए हैं। सिंगल व ड्यूअल क्लच का विकल्प दिया गया है। ब्रेक में भी तेल में डूबे ब्रेक और डिस्क ब्रेक का विकल्प मिलता है और स्टीयरिंग में भी मैकेनिकल व पावर का विकल्प दिया गया है, आप अपनी जरूरत के हिसाब से ले सकते हैं। इस ट्रैक्टर में 1300 से 1400 किलोग्राम तक की लिफ्टिंग की क्षमता होती है और इसकी कीमत है 6,10,000 रुपए से 6,40,000 रुपए तक। ITOT अवार्ड्स 2021 में इस ट्रैक्टर ने 46 से 50 HP श्रेणी में बेस्ट ट्रैक्टर का खिताब जीता था। किसान भाइयों, अब बचे हैं टॉप 3 ट्रैक्टर, जिनको किसान भाइयों ने सबसे ज्यादा प्यार दिया है। अगर इनमें आपका ट्रैक्टर आता है तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि आपका ट्रैक्टर भारत के बेहतरीन 3 ट्रैक्टरों में आता है। चलिए आपको बताते हैं तीसरा स्थान हासिल करने वाला ट्रैक्टर कौन सा है। तीसरे नंबर पर आता है सोनालिका 745 थर्ड सिकंदर। सोनालिका देश की सबसे तेजी से बढ़ती हुई ट्रैक्टर निर्माता कंपनी है और ट्रैक्टर निर्यात में प्रगति के आधार पर देश में 1 नंबर पर आती है। सोनालिका की सिकंदर सीरीज को किसान भाइयों ने बहुत ज्यादा पसंद किया है, क्योंकि इस सीरीज के ट्रैक्टर किफायती भी होते हैं और ताकतवर भी, और इनकी माइलेज भी बढ़िया होती है। सिकंदर सीरीज के इस ट्रैक्टर में 3 सिलेंडर और 48 HP श्रेणी की शक्ति वाला इंजन होता है। PTO पावर 40.8 HP की है। कांस्टेंट मैश टाइप का ट्रांसमिशन होता है। इसका गियर बॉक्स साइड शिफ्ट होता है, जिससे गियर बदलने में भी आसानी रहती है। इसमें 8 गियर आगे के लिए व 2 गियर पीछे के लिए दिए गए हैं। क्लच के लिए सिंगल व ड्यूअल दोनों विकल्प मिलते हैं, आप कोई सा भी ले सकते हैं।
तेल में डूबे हुए ब्रेक दिए गए हैं और स्टीयरिंग के लिए मैकेनिकल व पावर दोनों विकल्पों में से अपनी पसंद के हिसाब से कोई सा भी ले सकते हैं। इस ट्रैक्टर की लिफ्टिंग की क्षमता 1800 किलोग्राम की है और इसकी कीमत है 5,75,000 रुपए से 6,20,000 रुपए तक। नंबर 2 पर आता है महिंद्रा 575 DI XP प्लस ट्रैक्टर। महिंद्रा ने इस सीरीज को एक्स्ट्रा पावर के साथ लॉन्च किया है और इस सीरीज के ट्रैक्टरों में पहले के ट्रैक्टरों की तुलना में एडवांस फीचर्स होते हैं। XP सीरीज के सभी ट्रैक्टरों को किसान भाइयों ने खूब पसंद किया है और इसी का नतीजा है कि यह ट्रैक्टर इस श्रेणी के टॉप 10 ट्रैक्टरों में 2 नंबर पर है। इस ट्रैक्टर में 4 सिलेंडर और 47 हॉर्स पावर की शक्ति वाला इंजन होता है। PTO पावर 42 HP की है। कांस्टेंट मैश टाइप का ट्रांसमिशन दिया गया है जिसमें 8 गियर आगे के लिए व 2 गियर पीछे के लिए दिए गए हैं। क्लच के लिए सिंगल व ड्यूअल दोनों विकल्प दिए गए हैं। आपको जो भी उपकरण चलाने हो उसके हिसाब से क्लच का विकल्प चुन सकते हैं। तेल में डूबे हुए ब्रेक दिए गए हैं और स्टीयरिंग के लिए मैकेनिकल व पावर दोनों विकल्प मिलते हैं। अपनी सुविधा के अनुसार चुन सकते हैं। इस ट्रैक्टर की लिफ्टिंग की क्षमता 1500 किलोग्राम की है और इस ट्रैक्टर की कीमत है 6,70,000 रुपए से 7,10,000 रुपए तक। किसान भाइयों, अब आपका इंतजार खत्म हुआ क्योंकि हम बताने वाले हैं कि 46 से 50 HP श्रेणी में भारत का नंबर 1 ट्रैक्टर कौन सा है। अगर आपके पास भी यही ट्रैक्टर है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इस श्रेणी में पहला स्थान हासिल किया है स्वराज 744 XT ट्रैक्टर ने। स्वराज की भी यह नई सीरीज है। XT का मतलब होता है एक्स्ट्रा टॉर्क। इससे पहले FE सीरीज के ट्रैक्टरों को तो किसान भाइयों से बहुत प्यार मिला है। आधुनिक जमाने के हिसाब से स्वराज ने यह सीरीज आधुनिक फीचर्स के साथ लॉन्च की है। स्वराज 744 XT ट्रैक्टर में 3 सिलेंडर और 50 हॉर्स पावर की शक्ति वाला इंजन आता है। PTO पावर 44 HP की है जो कि इस श्रेणी के बाकी ट्रैक्टरों से ज्यादा है। इस ट्रैक्टर में कांस्टेंट मैश व स्लाइडिंग मैश टाइप का ट्रांसमिशन दिया गया है जिसमें 8 गियर आगे के लिए व 2 गियर पीछे के लिए दिए गए हैं। क्लच के लिए सिंगल व ड्यूअल दोनों विकल्प दिए गए हैं। स्टीयरिंग के लिए भी आपको मैकेनिकल व पावर स्टीयरिंग के 2 विकल्प मिलते हैं। आप अपनी पसंद के अनुसार ले सकते हैं। इस ट्रैक्टर में मल्टी स्पीड के साथ ही रिवर्स PTO भी दी गई है। इस ट्रैक्टर की लिफ्टिंग की क्षमता 1700 किलोग्राम की है और इसकी कीमत है 5,75,000 रुपए से 6,20,000 रुपए तक। इन सभी ट्रैक्टरों की कीमत में राज्य व क्षेत्र के हिसाब से थोड़ा अंतर हो सकता है। तो किसान भाइयों, ये थे 46 से 50 HP श्रेणी में भारत के टॉप 10 ट्रैक्टर। अगर आपके पास भी इनमें से कोई सा ट्रैक्टर है तो उसका नाम कमेंट करके जरूर बताएं। इन ट्रैक्टरों के नंबर का निर्धारण हमने हमारी वेबसाइट पर आई किसान भाइयों की इंक्वायरीज के आधार पर किया है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और अन्य किसान भाइयों के साथ शेयर भी करें। अगर आप किसी और HP श्रेणी के टॉप 10 ट्रैक्टरों के बारे में जानना चाहते हैं तो उसका नाम हमें कमेंट करके बताएं। हम जल्दी आपके लिए नया वीडियो लेकर आएंगे। ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आने वाले हर वीडियो की सूचना सबसे पहले पाने के लिए घंटे वाले बटन को भी जरूर दबाएं। ट्रैक्टर जंक्शन के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।